नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वर्षा सिंह। आज मैं आप सभी से एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने जा रही हूं जो हम पेरेंट्स के लिए बहुत ही ज़रूरी और यूज़फुल है। जैसा कि हमें पता है मौसम चेंज हो रहा है और सर्दियां शुरू होने वाली है। इन मौसम चेंज में हमारे बच्चों को सर्दी जुकाम जैसी छोटी मोटी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अपने बच्चे को दुखी देख के हम डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर बच्चे को बायोटिक्स और दवाइयाँ दे देता है। ये छोटी मोटी समस्याओं के लिए एंटीबायोटिक्स और दवाइयाँ देके हमारे बच्चे का इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि हम अपने बच्चे को बार बार मेडिसिन और एंटीबायोटिक्स दे के अपने बच्चे का इम्यून सिस्टम कमज़ोर करेंगे, जो कि हमारे बच्चे के लिए वो अच्छी चीज़ नहीं है। हमारे बच्चे का इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाएगा तो बच्चे का जो बॉडी है वो खुद से एंटीबॉडीज़ डेवलप नहीं करेगी, वो हमेशा के लिए फिर मेडिसिन और एंटीबायोटिक्स पे ही डिपेंड रहेगी। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम इन छोटी मोटी समस्याओं को दूर करने के लिए दवाइयों के अलावा कोई और रास्ता अपनाएं। तो वो दूसरा रास्ता है आयुर्वेद का। जब हमारे आयुर्वेद में इन छोटी मोटी समस्याओं के लिए उपचार है, तो क्यों आप अपने बच्चों को दवाइयाँ दे दे के उसका हेल्थ ख़राब कर रहे हो। जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल का मेन मकसद ही है कि आयुर्वेदिक उपचारों को कैसे अपने डेली जीवन में ला सकते हैं। अब मैं आपको एक ऐसे ही आयुर्वेदिक उपचार के बारे में बताने जा रही हूँ जो कि बदलते मौसम में बच्चे को होने वाली छोटी मोटी समस्याओं से निजात पाने में 100% कारगर है। ये छोटी मोटी समस्याएं हैं खांसी जुकाम, जैसे नाक का जाम हो जाना, छाती का जाम हो जाना। इस उपचार के लिए जो भी चीज़ें चाहिए वो सभी चीज़ आपके घर में अवेलेबल है। इस उपचार के लिए हमें चाहिए सरसों का तेल, अजवाइन, लहसुन की कुछ कलियां और हींग। इसको तैयार करने के लिए हम सरसों के तेल में अजवाइन, लहसुन की कलियां और हींग को अच्छे से पका लें। पकाने के बाद इसको कुछ टाइम के लिए ठंडा होने तक के लिए रख दें। जब ये हल्का गुनगुना रह जाए तो बच्चे के छाती पर, पैरों के तलवे में और हाथों में अच्छी तरह लगा दें। अगर नाक जाम है तो नाक के पास भी आप लगा दें, जिससे बच्चे का नाक खुल जाएगा और सोने में दिक्कत नहीं होगी। स्पेशली आप बच्चा जब रात में सोता है तो रात में तो ज़रूर आप लगाएं, जिससे बच्चे को सोने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो इजीली सो सकता है। जैसे कि बच्चा रात में सोता है तो उसके नाक में जाम होने के कारण वो सो नहीं पाता है। इसके लिए ज़रूरी है कि आप में सोने से पहले आप उसके नाक के पास और सीने पे ज़रूर लगाएं तेल, जिससे उसको बहुत राहत मिलेगी। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को मेरा उपचार पसंद आया होगा और मुझे ये भी उम्मीद है आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मेरे चैनल को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो इससे मुझे बहुत मदद मिलेगी और मोटिवेशन भी मिलेगा। थैंक यू।